Subnetting. The topic we have started in the last lecture. This is the second part of subnetting. Subnetting part 2. In the part 1 video, we have seen what is subnetting, why we are doing the subnetting, what is the requirement of subnetting, and how to perform the subnetting in the computer networking. Okay. Now, what is subcomputer? What is subnetting? Subnetting is nothing but logical subdivision. Logical division of IP network is nothing but subnetting. ठीक है, एक example हमने last section में already solve किया है based on the subnetting. Some more examples we are going to study in this lecture, in this video. Okay, suppose in a network, suppose there are three different networks. The four different networks are there, and these networks are connected through the router. These are called as the interfaces. Okay, through these interfaces, various networks are connected. This is network A, this is network B, this is C, and this is D. Okay, four networks are there in the complete structure where these are connected with the routers. Now, we know that the routers are inter-networking device. राउटर हम कहाँ यूज करते हैं, जहाँ पे दो डिफरेंट नेटवर्क को हमको कनेक्ट करना है वहाँ पे हम राउटर का यूज करते हैं. ठीक है, और हमको पता है कि राउटर के हर इंटरफेस पे एक आईपी असाइन करना पड़ता है. ठीक है, लास्ट लेक्चर में हमने सबनेटिंग का एक ऑलरेडी एग्जांपल लिया है. इस लेक्चर में हम देखेंगे कि सबनेटिंग कैसे परफॉर्म करते हैं. ठीक है, सपोज इन द नेटवर्क ए 50 कंप्यूटर्स आर कनेक्टेड, इन द नेटवर्क डी 60 computers, network C 80 computers are connected, network B 100 computers are connected. Okay, now how many network IDs are required for this network? Is network को कितने IP required रहेंगे, network ID कितने required रहेंगे? ठीक है, एक network ID लगेगा इस network के लिए. Okay, one ID for this network, one ID for this network, one ID for this network. That is 1, 2, 3, 4. Four network IDs लगेंगे, four different network IDs लगेंगे in four networks के लिए. And between these two routers, one more ID is required. ठीक है, for communicating between these two routers, एक और network का IP लगेगा जो कि इन चारों से हटके होना चाहिए. Means total कितने networks IP required है? 1, 2, 3, 4, 5 network IDs are required in this network. Okay. Now, we do the submitting and suppose we have purchased an IP. हमने एक IP purchase किया है. अभी हम last lecture में, last video में हमने class C का example दिया था. इस lecture में हम देखेंगे class 1. क्लास ए का एग्जांपल लेकर लिखे हैं इसके बाद. ओके, सपोज फ्रॉम आईएएनए वी हैव परचेज एन आईपी दैट इज 30.0.0.0. ये आईपी हमको मिला है. ठीक है, विद हेल्प ऑफ दिस आईपी नाउ बाय परफॉर्मिंग द सबनेटिंग हमको क्या करना है, अलग-अलग पांच सबनेट्स में इसको, इस कंप्लीट नेटवर्क को फाइव सबनेट्स में हमको डिवाइड करना है. ठीक है, तो इस आईपी को डिवाइड करने के लिए सबसे पहले हम फर्स्ट स्टेप क्या करेंगे, फर्स्ट विल राइट डाउन द आईपी. ठीक है, इसका सीआईडीआर वैल्यू कितना रहेगा, फर्स्ट ऑब्जेक्ट को देख के हमको पता चलता है कि ये क्लास ए का नेटवर्क है, इसका सीआईडीआर 8 रहेगा /8 रहेगा. ठीक है, इसका सबनेट मास्क कितना रहेगा, इसका सबनेट मास्क रहेगा 255.255.0.0.0. ठीक है, ये इसका सबनेट मास्क रहेगा. हमको क्या करना है, फर्स्ट स्टेप में जितने होस्ट के ऑक्टेट हैं उनको बाइनरी में रिप्रेजेंट करना है. कितने ऑक्टेट हैं, क्लास ए का ही आईपी है, क्लास ए में कितने होस्ट के लिए ऑक्टेट रिजर्व होते हैं, 3 ऑक्टेट्स. मींस ये तीनों होस्ट के लिए है और ये नेटवर्क के लिए है, तो तीनों को हम बाइनरी में रिप्रेजेंट करेंगे. ये रिमेनिंग 30 को ऐड करना है. ठीक है, स्टेप 3 में, सॉरी स्टेप 2 में 30 जो रिमेनिंग है एज इट इज, ये 0 को 80 से रिप्लेस करो, 1 2 3 4 5 6 7 8. इस 0 को 8 से रिप्लेस करो, 1 2 3 4
5 6 7 8 ये जीरो को फिर 8 से रिप्रेजेंट करो 1 2 3 4 5 6 7 8 सॉरी ओके हां फर्स्ट स्टेप राइट डाउन द आईपी सेकंड स्टेप व्हाटएवर द होस्ट नंबर ऑफ बिट्स आर देयर वी नीड टू राइट इन द बाइनरी फॉर्मेट देन वी नो द फार्मूला that is 2 raised to n should be greater than sorry 2 raised to n minus 2 2 raised to n minus 2 should be greater than equals to maximum number of PCs maximum number of host अभी maximum number इस network में maximum number of host किसके पास में है 50 के पास 60 80 100 100 is the maximum number तो इस expression को satisfy करना चाहिए that is 2 raised to n माइनस टू मस्ट बी ग्रेटर देन इक्वल्स टू 100 ठीक है अब इस एक्सप्रेशन को सेटिस्फाई करने के लिए एन का डिफरेंट वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट करेंगे और देखेंगे कि ये कौन सी एन के वैल्यू के अंदर में आता है ठीक है अगर हम एन रखते हैं 6 2 रेस टू 6 64 64 माइनस 2 62 62 इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 100 नो एन का वैल्यू 6 भी नहीं चलेगा 5 4 3 2 1 तो चलेगा ही नहीं एन का वैल्यू 7 रखते हैं एन का वैल्यू 7 हो जाएगा 2 रेस टू 7 कितना होता है 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. 2 raised to 7 is 128. Yes. If n is equal to 7, अगर n का वैल्यू 7 रखते हैं, तो ये आ जाता है 128 minus 2 must be greater than equal to 100. अभी ये satisfy कर रहा है. Means 126 is greater than 100. तो n का वैल्यू कितना आ जाएगा? n must be equal to 7. ठीक है एन का वैल्यू 7 आ गया इसका क्या मीनिंग है कि 7 बिट हमको होस्ट को दे देना है हमारे पास कितने बिट है 32 बिट्स है इन 32 बिट्स में से हमको 7 बिट्स नेटवर्क को दे देना है सॉरी होस्ट को दे देना है 1 2 3 4 5 6 7 ठीक है इतने बिट्स हम किसको दे देंगे होस्ट को दे देंगे और बाकी जो बचे हैं ये सारे जो होस्ट के पास थे ये सब नेटवर्क को दे देंगे ठीक है सबमिटिंग करने के लिए हम क्या करेंगे जितना n का वैल्यू आया उतना बिट होस्ट के पास रखेंगे बाकी के सारे बिट्स को हम नेटवर्क के पास दे देंगे नेटवर्क के पास देंगे इसका क्या मीनिंग है कि उसको 1 करके देंगे क्योंकि नेटवर्क बिट को 1 से रिप्रेजेंट करते हैं होस्ट के बिट को 0 से रिप्रेजेंट करते हैं तो इसको 1 1 1 करेंगे और उसको नेटवर्क को हैंडओवर कर देंगे ठीक है तो फोर्थ स्टेप में हम क्या करेंगे 30 तो हमारा एज इज रहेगा 30 डॉट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dot 1 ठीक है ये यहाँ तक सबको 1 कर दिया बाकी ये 7 bit as it is रहेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ठीक है अभी इसका decimal equivalent देखो क्या आ रहा है 30 dot all ones में 255 dot all ones means 255 dot 1 2 4 8 16 32 64 128 dot 128 ठीक है 30 dot 255 dot 255 dot 128 now in the fifth step हम क्या करेंगे जो नेटवर्क आईडी हमने स्टार्ट किया था ठीक है जहां से हमने स्टार्ट किया था जो आईपी हमको असाइन हुआ था ये हमारा फर्स्ट आईपी रहेगा दैट इज 30.30.0.0.0 ठीक है अभी इसका सीआईडीआर वैल्यू चेंज हो जाएगा इसका सीआईडीआर वैल्यू क्यों चेंज आ जाएगा क्योंकि हमने सिर्फ 7 बिट को होस्ट के लिए दिया है बाकी सबको नेटवर्क के लिए दे दिया है तो बाकी सब कितने हो गए ये 8 बिट ये 8 बिट ये 8 बिट 8 इधर 24 प्लस ये 1 बिट मींस 25 बिट तो 25 बिट्स नेटवर्क के ये 25 क्या रिप्रेजेंट करता है कि नेटवर्क के कौन से बिट्स है नेटवर्क के कितने बिट्स है नेटवर्क के एमएसबी से 25 बिट्स है ठीक है तो स्लैश 25 ठीक है ये हमारा फर्स्ट सबनेट का फर्स्ट नेटवर्क आईडी रहेगा ठीक है अभी ये कहां तक जाएगा ये कहां तक जाएगा ये देखने के लिए हम इंपॉर्टेंट ये है कि जितने बिट्स हमने होस्ट के लिए दिए थे और होस्ट के बाद में जितने सारे बिट्स हमने नेटवर्क के लिए दिए थे उसमें से फर्स्ट वन को कंसीडर करो
और इसका वैल्यू देखो, इसका वैल्यू क्या था 128। ठीक है, तो अभी हमको क्या करना है 128 128 128 से बढ़ाना है और एक एक सबनेट रेडी करना है। ठीक है, अब हम सबनेट 1 सबनेट 2 सबनेट 3 रेडी करते हैं। ठीक है, फर्स्ट सबनेट जिसको हम बोलेंगे सबनेट 1, सबनेट 1 क्या रहेगा, सबनेट 1 रहेगा 30.0.0.0/25। सबनेट 2 क्या रहेगा, सबनेट 2 रहेगा 30.0.0.128। ठीक है, क्योंकि इस 1 का जो डेसिमल वैल्यू है वो 128 है, इसके लिए हम यहां क्या लिखेंगे .128/25। ये हमारा सेकंड सबनेट रहेगा। थर्ड सबनेट क्या रहेगा, सबनेट 3 रहेगा, इसमें और 128 ऐड कर दो, तो 128 में 128 विदाउट कितना हो जाता है 256। तो 256 हम रिप्रेजेंट करते हैं क्या ऑक्टेट में, नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं, 2^8 256 होता है, लेकिन हम जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, तो मैक्सिमम वैल्यू इसका कितना हो सकता है, इसका मैक्सिमम वैल्यू 255 हो सकता है, मींस 256 हम रिप्रेजेंट इसमें नहीं कर सकते। देखो सबसे पहले तो जीरो था, तो जीरो में 128 ऐड कर दिया तो सेकंड सबनेट बन गया, 128 में और 128 ऐड नहीं कर सकते तो क्या होगा। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यहां पे स्टूडेंट मोस्ट ऑफ द टाइम आर गेटिंग कंफ्यूज। ठीक है, मींस ये जब 255 हो जाएगा तो ये अपनी मैक्सिमम लिमिट पे पहुंच जाएगा, फिर नेक्स्ट स्टेज में क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा और इसके बाजू का जो ऑक्टेट है वो बन जाएगा। ठीक है, मींस ये 30 का एज इट इज रहेगा, ये जीरो भी एज इट इज रहेगा, ये जो ऑक्टेट है ये 1 हो जाएगा .0/25। ये समझा क्या आपको, सबनेट 3 ये कैसे आया। देखो सबनेट 1 में 128 मिला तो सबनेट 2 मिल गया, सबनेट 2 में 128 मिला तो सबनेट 3 बन गया, लेकिन 128 में 128 मिला तो आता है 256, जो कि हम किसी ऑक्टेट में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। तो फिर क्या करेंगे, उसकी मैक्सिमम वैल्यू को लिखेंगे, उसकी मैक्सिमम वैल्यू कितना है 255। 255 के बाद में ये क्या हो जाता है, जीरो होता है। जैसे हम 4 बिट का वैल्यू देखते हैं, जब सब 1111 हो जाता है उसके बाद 16 वाला वैल्यू 1 होगा, बाकी सब जीरो हो जाएंगे, वो हम देखते हैं कैसे होता है। ठीक है, अभी देखो कैसे, जैसे हम लिख रहे हैं 12 13 14 15 15 के बाद अगर आपको 16 लिखना है तो 16 के लिए क्या करते हैं, हम 16 वाला बिट 1 हो जाएगा, बाकी सब 0 हो जाएंगे, ऐसे ही होता है ना, मींस ये 0 और ये 1 ऐसे ही। तो ऐसे ही मैंने यहां पे रिप्रेजेंट किया है कि ये 128 का मैक्सिमम यहां पे 256 हो, 255 हो जाएगा, 255 के बाद में 256 को रिप्रेजेंट करने के लिए ये नेटवर्क का बिट 1 हो गया और ये सब 0 हो गए। ठीक है, अभी सबनेट 4 क्या आएगा, देखो सबनेट 4 आएगा 30.0.1.128। ठीक है, 128 से बढ़ा रहे हैं, 0 में से 128 मिला, फिर 128 मिला, फिर 128 मिला, तो 1.128/25। ठीक है, देन ये 128 में फिर से 128 मिला, अभी क्या होगा, 128 फिर से 256 हो गया, तो ये 2.0 हो जाएगा, मैं सबनेट 4 क्या रहेगा, सबनेट 4 रहेगा 30.0.2.0/25। ठीक है, ये सबनेट 4 रहेगा, सबनेट 5 क्या रहेगा, सबनेट 5 रहेगा, इसमें 128 मिला लो 30.0.2.128। ठीक है, और इसका जो ऐड रहेगा वो देखते हैं। ठीक है, चलो अभी सबनेट 1 सबनेट 2 सबनेट 3 सबनेट 4 सबनेट 5 एंड सबनेट 6, इतने सारे सबनेट हमने रेडी कर दिए। हमको कितने सबनेट चाहिए यहां पे, 1 2 3 4 5 सबनेट चाहिए, तो ये 5 तक हमको सबनेट चाहिए। अब इस सबनेट के अंदर में हमको क्या करना है,
एक होता है उसका नेटवर्क आईडी और एक होता है ब्रॉडकास्ट आईडी। अभी देखो ये इंपॉर्टेंट है, नेटवर्क आईडी तो फर्स्ट आईडी है तो ये नेटवर्क आईडी होता है, ब्रॉडकास्ट आईडी मींस क्या, इसमें से एक माइनस, इसमें से एक माइनस कर दो, मींस 127 है तो 128 है तो 127 क्या हो जाएगा इसका ब्रॉडकास्ट आईडी 30.0.0.0.127। ठीक है, दिस इज द ब्रॉडकास्ट आईडी ऑफ स्लैश 25, ये ब्रॉडकास्ट आईडी फर्स्ट सबनेट का हो गया। ठीक है, फर्स्ट सबनेट कंप्लीट हो गया। सेकंड सबनेट देखो 30.0.0.128 से लेके 1.0 तक जा रहा है, तो ये कितना आ जाएगा इसका, कैन यू टेल मी 30.0.0.25। ठीक है, इसका लास्ट आईडी क्या रहेगा 255/25। क्यों लिया है, क्योंकि ये इससे पहले का 1.0 होने से पहले का आईडी क्या रहेगा, ये जीरो ही रहेगा और ये अपनी मैक्सिमम लिमिट पे रहेगा, मींस 255 पे रहेगा। इज इट क्लियर, ये कैसे आ गया, ये हमारा सेकंड सबनेट रेडी हो गया, सेकंड सबनेट का नेटवर्क आईडी, सेकंड सबनेट का ब्रॉडकास्ट आईडी, फर्स्ट सबनेट का नेटवर्क आईडी, फर्स्ट सबनेट का ब्रॉडकास्ट आईडी, थर्ड सबनेट का नेटवर्क आईडी, थर्ड सबनेट का ब्रॉडकास्ट आईडी क्या रहेगा 30.0.1.127/25। ये हमारा थर्ड सबनेट रेडी हो गया। फोर्थ सबनेट देखो 30.0.1.128। ठीक है, तो 2 से 1 पहले क्या रहेगा, 2 से 1 पहले रहेगा मैक्सिमम लिमिट, दैट इज 30.0.1.255। ठीक है, 255 इसका मैक्सिमम लिमिट है। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये 255 जीरो हो जाएगा 56 में और ये 12 हो जाएगा, तो 2.0। तो ये हमारा फोर्थ सबनेट रेडी हो गया। फिफ्थ सबनेट क्या रहेगा, ये इसका नेटवर्क आईडी हो गया, इसका ब्रॉडकास्ट आईडी क्या रहेगा 30.0.2.127 से एक पहले, मींस 127। ये हमारा फिफ्थ सबनेट हो गया। ठीक है, हमको कितने सबनेट्स रिक्वायर्ड है, 5 सबनेट्स, 1 2 3 4 5। इज इट क्लियर, कैसे किया है, समझ में आ रहा है? ठीक है, बहुत सिंपल है सबनेटिंग। यस, सबनेटिंग इज वेरी सिंपल। हमने इतना क्लियरली सबनेटिंग स्टडी किया है कि सबनेट के अभी सारे कॉन्सेप्ट्स हमारे क्लियर है। अभी हम एक और एग्जांपल देके देखते हैं ताकि आपको और क्लियर हो जाए कि सबनेटिंग कैसे परफॉर्म करनी है, सबनेटिंग में क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। सबनेटिंग आप जितना प्रैक्टिस करोगे उतना बेटर है, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना कॉन्फिडेंस आएगा और आप एग्जाम में इजीली सबनेटिंग परफॉर्म कर सकते हो। ठीक है, सो ठीक है, अभी आप बताओ मुझको कि एक नेटवर्क है जिसमें 150 पीसीज है, 160 देन इट इज 512, ओके 512 यहां पे है और यहां पे 180। ठीक है, अभी इसका सबमिटिंग कैसे करेंगे? ठीक है, यहां पे कितने रिक्वायर्ड है, यहां पे 2 IPs रिक्वायर्ड। ठीक है, 512 इज द मैक्सिमम नंबर। अभी बताओ इसका, सपोज आईपी 40.0.0.0 ये आईपी आपको मिला है जिसका सबनेट मास्क है 255.0.0.0। ठीक है, अभी इसका सबनेट मास्क नहीं लिखा गया हमने, 30.0.0.0 का इसका सबनेट मास्क क्या रहेगा लास्ट एग्जांपल में, दैट इज 255, जिसको चेंज किया था वो 255.255.128 जिसका सबनेट मास्क रहेगा। ठीक है, लास्ट एग्जांपल जो हमने सॉल्व किया है उसमें हमने जो नेटवर्क आईडी लिखा था उसका सबनेट मास्क ये रहेगा। सबनेट मास्क में क्या करेंगे, जो नेटवर्क का 255 एज इट इज रखेंगे, बाकी जिनको हमने 11 किया था उसका वैल्यू लिख देंगे। तो ये सारे मंथस के लिए 255 है, ये सारे मंथ 255 है, यहाँ पे सिर्फ लास्ट बिट बनता है इसके लिए 120 है, तो ये इसका सबनेट मास्क है। ठीक है, अभी इस एग्जांपल पे देखते हैं कितने 512, तो 512 के लिए क्या करना है, हमको पता है कि 2n should be greater than equals to 2n-2 should be greater than equals to 512, 512। ठीक है, 2n कितना होता है,
128, ठीक है, मैं n का वैल्यू 8 नहीं रख सकते हैं, नहीं रख सकेंगे, n का वैल्यू 9 रखो, क्या होता है, n का वैल्यू हो जाएगा 9, तो 128 के बाद में 256, मींस 2 raised to 9 कितना हो गया 512, 2 raised to 9 is 512, 512 is greater than 512 minus 2 is greater than equals to 512. सेटिस्फाई हुआ क्या? ये एक्सप्रेशन सेटिस्फाई नहीं हुआ क्योंकि ये 510 हो गया, that is not greater than or equals to 512. तो यहाँ पे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, 512 आ गया, माइनस 2 को देखते नहीं है और n का वैल्यू डायरेक्टली 9 ले लेंगे, तो n का वैल्यू 9 रहेगा क्या? नहीं, n का वैल्यू बढ़ाना पड़ेगा, अगर n का वैल्यू 10 कर दे क्या हो जाएगा, ये 2 raised to 10, 1024 इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू 512, अभी ये सेटिस्फाई हुआ, तो n का वैल्यू कितना रहेगा, n का वैल्यू 10 रहेगा, ठीक है. ऐसे कुछ एग्जांपल में कंफ्यूजन आ सकता है, सिर्फ मैंने आपको ये ज्यादा नंबर ऑफ होस्ट, मोर नंबर ऑफ होस्ट लेकर क्यों दिखाया, क्योंकि आप यहां पे कंफ्यूज ना हो इसके लिए, बाकी सबनेटिंग के सारे कांसेप्ट तो सिमिलर रहेंगे. इसके बाद हम क्या करेंगे, सिर्फ ये 10 बिट को एज इट इज 0 रखेंगे, बाकी के बिट्स को 1 कर देंगे, उसका आईपी एड्रेस लिखेंगे, उसका सबनेट मास्क लिखेंगे, फिर जो एड्रेस गिवन है वो एड्रेस लिखेंगे और उसके साथ में हम कितने नंबर आप नंबर ऐड करते चलेंगे 10 के बाद में जो भी आ रहा है. जैसे यहां पे सपोज, ठीक है, सॉल्व कर लेते हैं बेटर है. ठीक है, देखो 40.0 को ओपन करो, 1 2 3 4 5 6 7 8, फिर 0 को ओपन करो, 1 2 3 4 5 6 7 8, फिर 0 को ओपन करो, 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है. अभी इसमें से कितने बिट को छोड़ना है, 10 बिट को, यानी 8 प्लस 2, इन दोनों बिट को छोड़ना है, बाकी सबको क्या करना है, 1 करना है, 1 करना है, 40 डॉट क्लैरिटी रहेगा, 1 2 3 4 5 6 7 8 डॉट, 1 2 3 4 5 6, 6 और 7 8 को तो 0 0 रखना है, डॉट 0 0 0 0 0 0 0 0, ठीक है. n का वैल्यू 10 आया, इसके लिए हमने 10 बिट को एज इट इज रखा है, बाकी सब को 1 1 कर दिया है, इसका डेसिमल इक्विवेलेंट लिखते हैं, इसका डेसिमल इक्विवेलेंट हो जाएगा 40.255 डॉट, इसका वैल्यू क्या रहेगा, इसका वैल्यू रहेगा मैक्सिमम अगर होता तो कितना होता, 255 माइनस कितना निकालो, 1 2 255 में से 3 निकालो तो हो जाएगा 255, ठीक है, ये आ जाएगा 252 डॉट 0, ठीक है, और इसका सबनेट मास्क क्या रहेगा, 255 डॉट 255 डॉट 252 डॉट 0, ठीक है. अभी इसमें हम पढ़ाएंगे कैसे नेटवर्क्स को, जैसे हमने फर्स्ट हमारा सब फर्स्ट सबनेट कैसे लिखेंगे, सबनेट मास्क, सबनेट 1 क्या रहेगा, स्टार्ट होगा 40.0.0.0 से, जिसका CIDR वैल्यू क्या रहेगा, इसका CIDR वैल्यू रहेगा 8 to the 16 16 plus 5 21, इसका CIDR वैल्यू रहेगा, जो इंडिकेट करता है कि नेटवर्क के पास में कितने बिट्स है, नेटवर्क के पास में 21 बिट्स है, ठीक है, 21 बिट्स नेटवर्क के पास है और इसको 40.0.0.0. अभी स्टार्ट होके कहां तक जाएगा, कहां तक जाएगा, तो ये सेकंड ऑक्टेट में देखो इसका वैल्यू क्या है, इसका वैल्यू है 1 2 4, ठीक है, 4 है, तो ये कहां तक जाएगा, ये जाएगा 40 डॉट, सेकंड सबनेट कहां पर आएगा, सबनेट 2, सबनेट 2 आएगा 40.0.4.0/21, ठीक है, फिर क्या आएगा, थर्ड सबनेट आएगा 40.0.8.0/21, ठीक है, फिर उसके बाद में 8
4 से बढ़ता चलेगा, 0, 4, 8, 12, 16, 20 ऐसे ये बढ़ता चलेगा, और ये इसका ब्रॉडकास्ट आईडी रहेगा, सॉरी ये इसका रहेगा नेटवर्क आईडी, ब्रॉडकास्ट आईडी आएगा आपका इसका, ठीक है, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। कैन यू टेल मी व्हाट इज द ब्रॉडकास्ट आईडी फॉर दिस सबनेट, इसका सबनेट, इस सबनेट का ब्रॉडकास्ट आईडी रहेगा 40.0.3.255, ठीक है, /21, समझ रहे हैं क्यों? क्योंकि जब 4 हो गया तो 4 से पहले का मैं जैसे 12 ओक्लॉक हो गया है तो 12 से पहले क्या रहेगा 11:59, उसके बाद 60 हो जाएगा तो 12.00 हो जाएगा, तो ऐसे ही यहां पे 3.55 रहेगा, और ये मैक्सिमम लिमिट पे पहुंचने के बाद में ये 4 हो जाएगा और ये 0 हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही इसका सबनेट का, इसका सेकंड सबनेट का नेटवर्क आईडी ये रहेगा, और इसका ब्रॉडकास्ट आईडी क्या रहेगा 40.40.0.7.255 क्यों 7? क्योंकि 8 से पहले ये 7 रहेगा और ये अपनी मैक्सिमम लिमिट पर पहुंच जाएगा, ठीक है, तो ये सबनेट 2 हो गया। ऐसे क्रिएट करेंगे सबनेट 3 एंड सबनेट 4, इज इट क्लियर? सबनेटिंग क्लियर है? कोई भी एग्जांपल अगर सबनेटिंग में आता है तो आप कर सकते हो। यस, थैंक यू फॉर वॉचिंग।